पश्चिम बंगाल के बाद असम में विपक्ष पर बरसे प्रधानमंत्री मोदी। कहा कांग्रेस ने पूर्वोत्तर के साथ किया अन्याय। राहुल गांधी के जर्मनी दौरे पर बीजेपी का हमला। कहा विदेश जाकर भारत विरोधियों से मिल रहे हैं राहुल। बांग्लादेश में हिंसा के बाद तनाव बरकरार। उस्मान हादी के अंतिम संस्कार में उमड़ी भीड़। प्रदर्शनकारियों ने की संसद में घुसने की कोशिश। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।